दोस्तों, मैं हूँ हासिम राजा। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। साथ तो देख पा रहे होंगे हीरो प्लेजर प्लस है दोस्तों, BS6 वाला वर्जन है। और इसमें दिक्कत है, हमारा गाड़ी में साउंड हो गया। तो किस चीज़ का साउंड है वो हम आपको सुनाएंगे। यहाँ गाड़ी को सबसे पहले स्टार्ट करेंगे, यहाँ पर चाबी को ऑन करेंगे और यहाँ पर दिखा दें आपको BS6 वाला वर्जन है। और इसको सेल्फ स्टार्ट मारेंगे। आवाज़ सुनने में आ रहा होगा आपको। गाड़ी को ऑफ करते हैं यहाँ पर। तो दोस्तों आवाज़ कर रहा है, हमारा टाइमिंग चेंज में इशू है या हमारा रजिस्टर ख़राब है। इसको ओपन करने के बाद पता चलेगा। तो देखते हैं दोस्तों, इसको सबसे पहला सीट को ओपन करते हैं। सीट ओपन करने के लिए इस तरह से चाबी लेंगे यहाँ पर, तो इस जगह से हमारा सीट ओपन हो जाएगा इस तरह। और 10 नंबर पाना के मदद टी पाना की मदद से खोलेंगे और पेचकस से मदद। पहले सीट को हम बाहर कर लेते हैं, आगे का आपको बताते हैं। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे सीट को हमने ओपन कर चुका है दोस्तों। और यहाँ पर दिखा दें आपको, इस जगह पे हमारा टाइमिंग रजिस्टर लगा हुआ है। और इसको ओपन करके चेक करेंगे पहला, क्योंकि दोस्तों टाइमिंग चेन ज़्यादा जल्दी इसका कटता नहीं है, इतना जल्दी इशू नहीं आता है। तो ये रजिस्टर को हम ओपन करेंगे। ओपन करने के लिए इसका टोटल बॉडी जो है इसको ओपन करना पड़ेगा पेचकस की मदद से यहाँ पर हम। और 8 नंबर टी पाना की मदद से इसको ओपन कर लेंगे। तो इस तरह से इसको ओपन करेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर दिख पा रहा होगा आपको, इस तरह से हम ओपन कर लिए हैं। और यहाँ हमारा प्रॉपर जगह हो गया है दोस्तों, दिख पा रहा होगा। और इसको ओपन करने के लिए जो है देख पा रहे होंगे, यहाँ पर जो है हमारा ये कवर है, इसको ओपन करना पड़ेगा। तो उससे पहले हम चेक करेंगे इसको कि हमारा वाकई में रजिस्टर ख़राब है या टाइमिंग चेन में इशू है। तो पहले हम चेक करेंगे, उसके बाद इसको ओपन करेंगे। तो इस तरह से हम स्क्रू को खोल लेंगे और इसको चेक करेंगे। तो दोस्तों इसको चेक करेंगे यहाँ पर, इस तरह से हमारा रजिस्टर में इशू है या टाइमिंग चेन में इशू है। तो देख पा रहे हैं या रजिस्टर प्रॉपर तरह से काम नहीं कर रहा है, देख पा रहा होगा आपको यहाँ पर। तो हम क्या करेंगे, इसको खोल चुके हैं दोस्तों। और ये प्लास्टिक का कवर है, इसको भी हम ओपन करेंगे। तो इसी तरह से ओपन करना है, अगर स्क्रू रहता है इसके अंदर तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर दिख पा रहा होगा पूरा तरह से हम ओपन कर चुके हैं दोस्तों। ये कवर को भी खोल चुके हैं। यहाँ पर दिखा दें आपको, इसी का पर रजिस्टर दिख पा रहा होगा आपको। तो दोस्तों इसमें 10 नंबर बोल्ट होता है, दोनों खोल चुके हैं। और इसको इस तरह से बाहर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे रजिस्टर हमारा अंदर की ओर चला गया है, दिख पा रहा होगा दोस्तों इस जगह पे। तो रजिस्टर से हमारा प्रॉब्लम था, तो डायरेक्टली टाइमिंग चेंज नहीं बदलना है दोस्तों, तो सब देखना पड़ता है। तो देख पा रहे होंगे ये रजिस्टर में हमारा दिक्कत है, इसको हम रिपेयर करेंगे और इसी को वापस लगाएंगे। तो इसको हम ओपन करेंगे। तो देख पा रहे होंगे रजिस्टर अंदर की ओर घुस चुका है अंदर। तो हमारा टाइमिंग चेन टाइट नहीं हो पा रहा था दोस्तों, काम नहीं कर रहा था। तो इसको हम ओपन करेंगे इस तरह से। तो और भी वीडियो हम इसका डाल चुके हैं दोस्तों, बाइक का रजिस्टर को कैसे रिपेयर करना है, फिर भी आपको बता दे रहे हैं। इस तरह से सिस्टम सब सेम रहता है। तो इस तरह से इसको हम ओपन कर लेंगे। और यहाँ पर देख पा रहे हैं ये हमारा स्प्रिंग टूट चुका है, दिख पा रहा होगा दोस्तों। और यही कारण है कि हमारा रजिस्टर काम नहीं कर रहा है, टाइमिंग चेन आवाज़ कर रहा है। इस तरह से पूरा स्प्रिंग को बाहर निकाल लेंगे। यहाँ पर देख पा रहे हैं इस तरह से। तो ये है हमारा स्प्रिंग, इसको इस तरह से अंगूठा मार के पूरा सीधा कर लेंगे इस तरह से, दिख पा रहा होगा आपको यहाँ पर। और उसके बाद दोस्तों इसके बाद जो है यहाँ पर देख पा रहे हैं इस तरह से हम इस तरह से इसको बेंड करेंगे यहाँ। और ये हमारा बोल्ट रहता है इसके अंदर, तो इसी के प्रॉपर इसके हिसाब से ये करना है। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं इस तरह से इसको अंदर लेंगे और इस तरह से इसको बराबर तरह से मोड़ देंगे, दिख पा रहा होगा आपको। और उसके बाद दोस्तों इसको पूरा तरह से सीधा करेंगे, क्योंकि इसमें टेंशन बना रहे। तो देख पा रहे हैं इस तरह से। और इसको हम इस तरह से लपेटेंगे।
देख पा रहे होंगे इस तरह से इसको लपेट लेना है प्रॉपर, और इस तरह से पकड़ेंगे प्लास के मदद से यहाँ पर इस तरह से, और यहाँ पर लगाएंगे। देख पा रहा होगा इस जगह पे इस तरह से हमारा बैठ चुका है। उसके बाद हम दोस्तों ये बोल्ट है देख पा रहे होंगे, तो ये बोल्ट को इस तरह से इसको हम फंसाएंगे यहाँ पर इस जगह पे इस तरह से देख पा रहे होंगे। उसके बाद ये वाशर है, इसको वाशर को लगाना है यहाँ पर, और ये बूस है दिख पा रहा होगा, ये लोहा का है दोस्तों, प्लास्टिक का बूस आता है हमारा साइन वगैरह में लगता है। तो इस तरह से बूस लगाना है और उसके बाद इसको इस तरह से लगा देना। तो यहाँ पर देखना है छोटा खांचा रहता है, 2 बड़ा खांचा रहता है। इस तरह से पकड़ के इसको हम टाइट करेंगे यहाँ पर। इस तरह से इसको बैठा लेंगे। यहाँ पर देख पा रहे हैं बैठ चुका है, और ये है हमारा लॉक। तो लॉक को इस तरह से लगा देंगे वापस यहाँ पर। तो यहाँ पर दिख पा रहा होगा हमारा प्रॉपर तरह से ये बैठ चुका है रजिस्टर, और हमारा प्रॉपर काम भी कर रहा है। देख पा रहे हैं यहाँ पर इस तरह से। तो इस रजिस्टर को लगाएंगे, उसको लगाने से पहले इसको जो इस तरह से टाइट कर लेना है, इस तरह से फंसाना है इसमें बॉन्ड लगा के, और इस तरह से यहाँ दोस्तों देख पा रहे हो इस तरह से लगाना है। तो दोस्तों इसको हम टाइट कर लेते हैं, आगे का आपको बता दें। तो रजिस्टर को हम लगा चुके हैं दोस्तों। फटाफट जो है ये टोटल बॉडी, ये जो हमारा कवर उभर सारा फिट करते हैं, आगे का आपको बता दें। तो यहाँ पर देख पा रहे हो दोस्तों सारा कुछ हमारा लग चुका है, और ये हमारा टोटल बॉडी था उसको भी लगा चुके हैं, और ये रबड़ जो है कवर इसको लगा देंगे इसके ऊपर, रजिस्टर के ऊपर यहाँ पर। इस तरह से हम देख पा रहे हैं लगा चुका रहेंगे पूरा तरह से, हम उसका सीट को भी लगा चुके हैं कंप्लीट। और ये हमारा फाइनल हो चुका है गाड़ी को स्टार्ट बार में साउंड पूरा तरह से किस तरह से हमारा साउंड है नहीं हमारे देख पा रहे हैं सेल्फ में स्टार्ट है, और साउंड एकदम परफेक्ट हो गया। तो तरह का इशू नहीं रहा है। स्टार्ट आ रहा है दोस्तों, देख पा रहे हो एकदम स्मूथ हो गया गाड़ी, कोई तरह का साउंड नहीं है। यहाँ पर काम हमारा हो चुका है मुकम्मल तरह से, गाड़ी को ऑफ कर देते हैं। तो दोस्तों इस तरह से हमारा काम हो चुका है। इस तरह से टेक्निकल वीडियो अपने चैनल में डालते रहते हैं। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, और हमारा बेल आइकन को ऑन करो ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। आज तक की वीडियो यही करते हैं।